بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياتهم أجمعين والصلاة والسلام على كل الأنبياء والرسل اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم علمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم إني أسألك بكل اسم سميت لك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على هديك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك وجميع سخطك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سیرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی آج کلاس نمبر ہے آج ہے لیسن نمبر 8 الحمدللہ ابھی تک جتنا بھی ہم پڑھ سکے ہیں اللہ کی توفیق سے آپ لوگوں کو تو فائدہ ہو رہا ہوگا یقیناً اللہ سے امید ہے لیکن میں خود محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے اکثر ایسے ہوتا ہے کہ ہمیں بہت ساری باتیں پتہ ہوتی ہیں لیکن وہ ربط میں نہیں ہوتی وہ اس ترتیب میں نہیں ہوتی اور وہ جو پزل پیسز ہوتے ہیں وہ ہر جگہ پہ پڑے ہوئے پراپر جگہ پہ پڑے ہوئے نہیں ہوتے بکھرے ہوئے ہوتے ہیں ہمیں پتہ ہوتا ہے یہ بھی خوبصورت پیس ہے یہ بھی خوبصورت پیس ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک جگہ پہ یہ دعا کی ایک جگہ پہ یہ ہوا فرعون کے ساتھ یہ معاملہ ہوا لیکن وہ ساری چیزیں جب ربط میں آ جاتی ہیں تو وہ پھر آپ کو پوری ایک سینری ایک پکچر کمپلیٹ نظر آتی ہے تو آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ مجھے سب سے زیادہ فائدہ ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت عطا فرمائے کہ اس کو ہم پایا تکمیل تک پہنچا سکیں اور اس میں جو بھی حکمتیں پوشیدہ ہیں جو بھی خیر کی باتیں ہیں اور جو اللہ تعالیٰ ہمیں میسج دینا چاہ رہا ہے جو سکھانا چاہ رہا ہے اللہ کی توفیق سے ہم وہ سیکھ سکیں کل ہم کہاں تک پہنچے تھے ہاں جی کل ہم نے دیکھا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دو معجزے عطا فرمائے کوہ طور پہ لیکن ساتھ میں ہی اللہ تعالیٰ نے سورہ اسراء میں سورہ بنی اسرائیل میں بتایا ہے کہ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 9 معجزے عطا فرمائے تھے ٹھیک ہے تو اس میں سے کچھ تو ہمیں ملے اور یعنی کتنے 6 معجزے ہمیں ملے تھے کون کون سے عصا کا سام بن جانا ید بیضا علیہ السلام کا ہاتھ جو ہے وہ چاند کی طرح روشن ہو جاتا تھا 12 چشمے پھوٹے تھے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک پتھر کے اوپر عصا مارا تھا اللہ کے حکم سے چوتھا تھا دریا میں راستہ بن گیا تھا پانچواں تھا کہ بنی اسرائیل کے اوپر اللہ کے حکم سے بادل سایہ کیے رکھتے تھے صحرا میں اور چھٹا تھا کہ من و سلویٰ نازل ہوتا تھا بنی اسرائیل کے اوپر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر اللہ کی
वो तो लाठी रखी थी ना, वो सांप वाला था। अच्छा, और इसके अलावा हमने देखा था कि जो फिरौन था उसके ऊपर और उनके लोगों के ऊपर कैद साली और मुख्तलिफ सख्तियाँ आई थी, वो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से दी गई निशानियाँ थी। अच्छा, तो वो जो सीरीज़ है मुख्तलिफ जगहों पे अल्लाह ताला ने ना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया मुख्तलिफ तफासील के साथ बताया है और मुख्तलिफ अंदाज से बताया है, अल्फाज थोड़े थोड़े मुख्तलिफ हैं, बात वही है। तो सूरतुन नाज़ियात में जो 30वां पारा है उसकी दूसरी सूरत, उसमें अल्लाह ताला ने जो बताया है कि अभी तक हम देख चुके हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे पहुँचे और कोहे तूर पे उन्हें अल्लाह ताला ने आवाज़ दी और अल्लाह ताला ने फिर अपना तारुफ कराया कि इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन, कि मैं अल्लाह हूँ तमाम जहानों का पालने वाला हूँ। और फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मौजज़े अता फरमाए। जब मौजज़े अता फरमाए तो फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अगला हुक्म दिया। अब हम वो हुक्म देखेंगे कि अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, सूरतुन नाज़ियात में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि हल अताका हदीसु मूसा, कि क्या तुम लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ख़बर सुनी है, उनका वाक़िया तुम्हें पता है। इज़ नादाहु रब्बुहु बिलवादिल मुक़द्दस तुआ, जब उनके रब ने उन्हें मुक़द्दस वादी तुआ से आवाज़ दी। इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तगा, यहाँ पे अल्लाह ताला डायरेक्ट उस बात पे आ गए जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। इज़हब जाओ इला फ़िरऔन, फ़िरऔन की तरफ। इन्नहु तगा, वो नाफरमान हो चुका है। फ़िरऔन क्या हो चुका था? नाफरमान हो चुका था। वो जब किसी को अल्लाह ताला की तरफ से रहमत मिलती है, अल्लाह ताला की तरफ से नवाजा जाता है, तो ये इंसान की फितरत है कि वो इंसान उन नेमतों को अपनी कोशिश से मंसूब करता है। अल्लाह ताला कुरान में एक जगह बताता है कि ऊती तो आला इल्म, कि अल्लाह ताला जब उसे कोई चीज़ देता है ना इंसान को, तो वो कहता है तो मैंने अपने टैलेंट से हासिल किया। आज के दौर में ये वर्ड बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और अल्लाह ताला ने यही वर्ड्स इस्तेमाल किए कुरान में कि बंदा कहता है ऊती तो आला इल्म, ये तो मुझे मेरे टैलेंट की वजह से मिली है, मेरी एफर्ट की वजह से, मेरे इल्म की वजह से मिली है, मैं हूँ इतना टैलेंटेड, मेरी क्वालिफ़िकेशन ही इतनी है, मेरे पास डिग्री फ़िलहाल। और जब ये नेमतें मिलती जाती हैं ना इंसान को, तो इंसान गाफिल होता जाता है। जब कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो वो क्या करता है? नेचुरल है कि वो देखेगा कि मुझे ये तकलीफ़ क्यों आई है, मुझसे क्या गलती हुई है, तो उसे उस गलती को फ़िक्स करने की कोशिश करेगा जब तक उसके अंदर खैर मौजूद है। अहले खैर के साथ ऐसा होता है। लेकिन जब बिल्कुल एक बंदा कुफर में चला गया, अल्लाह ताला की ज़ात से ही बिल्कुल बेजार हो गया है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, तो फिर तो वो नाशुक्री करता है, वो तो शिकवा शिकायत शुरू कर देता है। लेकिन अहले खैर के साथ भी ऐसे होता है कि जब कोई उनको तकलीफ़ पहुँचती है तो वो अल्लाह से रुजू करते हैं, लेकिन जब खैर मिलती है उन्हें तो वो गफलत में पड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो बढ़ते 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 एक मौका ऐसा भी आता है कि इंसान को लगता है कि मैं हर चीज़ डिज़र्व करता हूँ। फिरौन के बारे में हकायत है, ऑथेंटिक बात नहीं, हकायत है, समझने के लिए अच्छा है कि उसकी उम्र 1000 साल हुई और 1000 साल में उसे कभी मच्छर ने भी नहीं काटा। तो उसके अंदर इतनी गफलत आई, इतनी गफलत आई, इतनी गफलत आई कि उसने सोचा कि मैं ही खुदा हूँ, नऊज़ु बिल्लाह। जब गफलत आती है तो इंसान तकब्बुर करने लग जाता है, तकब्बुर करने लग जाता है, अपने आप को बड़ा समझने लग जाता है, अपने आप को बड़ा कहलवाने लग जाता है, दूसरों से अपनी पूजा करवाने लग जाता है। तो फिरौन बाकायदा अपनी पूजा करवाने लग गया, लोगों से खुद को सजदे करवाने लग गया, खुद को खुदा कहलवाने लग गया, क्योंकि उसको अल्लाह ने आसाइश, ये तो कुरान से भी पता चलता है कि उसको बहुत अल्लाह ने आसाइशें दी थी, उनका रिज़्क खुला था, उनको कोई, यानी वो जुल्म भी करते थे तो भी अल्लाह ताला उनको ढील दिए जा रहा था। तो यही मामला हुआ कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि इन्नहु तगा, वो नाफरमान हो चुका है, ताहूत बन चुका है। ये ताहूत का वर्ड जो हम यूज़ करते हैं, ताहूत का क्या होता है? अल्लाह की नाफरमानी, अल्लाह के सामने बदमाशी जो करना शुरू कर देते हैं, ये होता है ताहूत। इन्नहु तगा, फिरौन अल्लाह का बागी हो चुका है। तो और जाकर क्या कहना है फिरौन को?
فَقُلْ هَلَّكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى، اور جا کر اے موسیٰ فرعون کو کہنا هَلَّكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى، کہ کیا تو پاک نہیں ہونا چاہتا، کیا تو اچھا انسان نہیں بننا چاہتا، کیا تو اپنی اصلاح نہیں کرنا چاہتا، وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَى، اور میں تجھے ہدایت دیتا ہوں، میں تجھے انسٹرکشن دیتا ہوں، میں تجھے رستہ بتاتا ہوں، الی ربک فتخشا، اپنے تیرے رب کی طرف، فتخشا تاکہ تو ڈر جائے، تیرے اندر کچھ خوف آ جائے۔ اب آپ سچویشن امیجن کریں، فرعون کا تکبر کہاں پہنچا ہوا ہے کہ وہ کہتا ہے میں خدا ہوں، نعوذ باللہ من ذالک، لوگوں کو کہہ رہا ہے مجھے سجدہ کرو، اور وہ کہتا ہے کہ میں اتنا طاقتور ہوں کہ میں بچوں کو پیدا ہوتے ہی ذبح کر دوں، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوتی، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام غلام قوم سے ہیں، اور فرعون کی فیلنگ کیا ہے کہ اس کے اوپر ہم نے احسان کیا تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس وقت سچویشن کیا ہے کہ بالکل غریب الوطن ہو کے وہاں سے نکلے، ان سے ڈر کے بھاگ کے وہاں سے گئے، کیونکہ ان سے ان کا ایک آدمی مارا گیا تھا، اور اتنا پاور ڈفرینس ہے، اب فرعون تکبر میں ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام غریب الوطن، اور ان سے بچ رہے تھے، اور اللہ حکم کیا دے رہا ہے، الفاظ دیکھیں، وَأَهْدِيَا کا، اے فرعون میں تجھے ہدایت دیتا ہوں، میں تجھے رستہ بتاتا ہوں، میں تجھے صحیح بات بتاتا ہوں۔ امیجن کریں جیسے ہوتا ہے نا آج کے تمہیں، تو مجھے بتائے گا، تیری اوقات کیا ہے، تیری حیثیت کیا ہے، جو لوگ تکبر کرتے ہیں، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا، یہ کل کے بچے مجھے سمجھانے لگے، نعوذ باللہ من ذالک، یہ ہم نے عام الفاظ سنے ہیں، یہ تکبر کی باتیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سے محفوظ رکھے۔ تو فرعون کی یہ سچویشن، خدائی کا دعوے دار، اور ادھر ایک غریب الوطن عام انسان غلام قوم سے تعلق، لیکن اللہ تعالیٰ نے نواز دیا، اور اللہ تعالیٰ نے الفاظ کیا کہے کہ تم وہ الفاظ کہو، اب تمہارے پاس ہدایت ہے، تمہارے پاس اللہ کا میسج ہے، ان سے جا کے کہو وَأَهْدِيَا کا، میں تمہیں ہدایت دیتا ہوں۔ پھر دیکھیں، امیجن کریں اس کے دربار میں ایک، مطلب امیجن کریں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پوزیشن، اور وہ اس کو کہہ رہے ہیں، تو وہ کتنا ایک، وہ ان لوگوں کے نزدیک مذاق خیز بات ہوگی کہ یہ دیکھو یہ ہمیں بتایا، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَى، جا کر ان سے کہنا کہ میں تمہیں ہدایت دیتا ہوں، میں تمہیں بلاتا ہوں اپنے رب کی طرف، تمہارے رب کی طرف، جو تمہیں پالتا ہے، یہاں اللہ نہیں ہے، اللہ کا ورڈ نہیں اللہ نے یوز کیا، رب بھی کا یوز کیا ہے، کہ تجھے یہ بادشاہت کس نے دی ہے، اللہ نے، تجھے یہ سلطنت کس نے دی ہے، اللہ نے، تجھے طاقت کس نے دی ہے، اللہ نے، قارون جیسا چیف کانٹریکٹر تجھے کس نے دیا ہے، اللہ نے، یہ خزانے کس نے دیے، اللہ نے، یہ پیرامڈز تجھے بنانے کی سمجھ بوجھ کس نے دی، اللہ نے، یہ ممیاں بنا کر زندہ رکھنے والی، وہ زندہ تو نہیں مر جاتے تھے، وہ سلامت اس کی باڈی انٹیکٹ رکھنے کے لیے، یہ سارا فہم، عقل، سمجھ، انفارمیشن، یہ کس نے دی ہے، اللہ نے دی ہے، تیرے سارے معاملات اللہ چلاتا ہے، وہ پروردگار ہے، تجھے پالتا ہے، تو میں تجھے تیرے رب کی طرف بلاتا ہوں، فتخشا، تاکہ تو ڈر جائے، تاکہ تو اس کا خوف کر کہ میں کیا تکبر کر رہا ہوں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے انسٹرکشنز حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام اول تو سچویشن کیا تھی، بڑے ایکسائٹڈ تھے آپ کو پتہ ہے، اور خوش بھی تھے کہ مجھے اللہ مل گیا، اور جب اللہ تعالیٰ ان سے گفتگو فرما رہا تھا، اللہ تعالیٰ ان سے کلام فرما رہا تھا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی بڑے اس میں کمفرٹیبل تھے، وہ بھی پیار فیل کر رہے تھے اللہ تعالیٰ کا، اور انہوں وہ آگے سے جواب بھی اسی انداز سے دے رہے تھے جس محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان سے کلام فرما رہا تھا۔ تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگے سے کہا کہ قال ربی انی قتلت منہم نفسا فأخاف ان یقتلون، ربی انی قتلت منہم نفسا، کہ اللہ مجھ سے ان کا ایک بندہ مارا گیا تھا، فأخاف ان یقتلون، تو مجھے ڈر ہے، مجھے خوف ہے کہ یہ مجھے قتل ہی نہ کر دے، جو فرعون میں اب، یا اللہ تو مجھے بھیج رہا ہے، میں تو وہاں سے ڈر کر نکلا ہوا ہوں، اور اب کیا پتہ ان کا کیا ارادہ ہوا ہو کہ بس میں جاؤں گا اپنے لوگوں سے مل کر آ جاؤں گا، یا سوچا ہوگا کہ میں ذرا گمنامی کی زندگی گزار لوں گا،
अपनी लाइफ गुजारूंगा, चलो अपने लोगों में चला जाता हूँ, या कुछ और भी सोचा हो सकता है कि अपने लोगों को वहाँ से निकालने की कोई तदबीर करूँगा, कोई कोशिश करूँगा। लेकिन जब उन्हें अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ गया कि डायरेक्ट फिरौन को जाकर कहना है कि अल्लाह की इबादत करो, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पता था कि अल्लाह को ये सारी सिचुएशन पता है, फिर भी अल्लाह ताला मुझे ये हुक्म दे रहा है। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर भी अल्लाह ताला के सामने अपना जो वो सिचुएशन है वो बयान की कि कौल रब्बी इन्नी क़त्लतु मिन्हुम नफ्सन फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तुलून, कि अल्लाह मुझसे उनका एक बंदा मारा गया था तो मुझे डर है कि कहीं वो मुझे कत्ल ना कर दें। इससे हमें ये सबक भी मिल रहा है कि अक्सर होता है ना कि अल्लाह, हम कहते हैं ना कि अल्लाह को पता है वो सब कर लेगा, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, उसको पता है वो सब कर लेगा, वो हर खैर हमारे लिए चुनता है। जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी कहा था रब्बी इन्नी लिमा अन्ज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, कि अल्लाह जो भी खैर तो अपनी जानिब से मेरे ऊपर नाजिल कर दे मैं उसका मोहताज हूँ। लेकिन ये जो खैर के मामले हैं ये आपने स्पेसिफिक भी अगर मांग लें तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है कि अल्लाह मुझे खौफ से बचा, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मी वल हुज़्नी वल अज़्ज़ी वल कसली वल बुख़्ली वल जुबनी वज़लाइद्दैनी वग़लबतिर रिजाल, कि अल्लाह मुझे गम से, दुख से, परेशानी से, आजजी से, सुस्ती से, बखीली से, कंजूसी से, और जो इस तरह की बीमारियां हैं, और कर्ज से, लोगों के गालिब आने से, इन चीज़ों से अल्लाह ताला मुझे बचा। और इसी तरह मामलात को आसान करने के अल्लाह ताला से दुआ करना, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंता तजअलुल हज़ना इज़ा शिक्ता सहला, कि अल्लाह तू मेरे मामलात को आसान फरमा दे, कोई आसान नहीं कर सकता सवाए इसके कि तू आसान ना कर दे, तू ही गमों को मिटाने वाला है, तू मुश्किलों को आसान करने वाला है। इसी तरह कोई बीमार हो तो स्पेसिफ़िक चीज़ है कि आप दुआ करें अज़हबिल बअस रब्बिन नास वश्फी अंता शाफ़ी ला शिफ़ा इल्ला शिफ़ाउक शिफ़ा ला युग़ादिरु सक़मा, कि या अल्लाह तू ही शिफा देने वाला है, तेरे अलावा कोई शिफा देने वाला नहीं है, तू शिफा नहीं देगा तो शिफा नहीं मिलेगी, तू देगा शिफा तो शिफा मिलेगी, लिहाजा तू शिफा अता फरमा दे। तो अल्लाह ताला से ये जो स्पेसिफ़िक आसानी है ये भी मांगनी चाहिए, लेकिन स्पेसिफ़िक चीज़ के ऊपर ज़िद अक्सर वो भी गलत हो जाती है कि इंसान के कि अल्लाह मुझे गाड़ी ही दे, हैं कोरे ही दे, हैं प्रियस ही दे, तो उसमें यह है कि अल्लाह मुझे मुश्किल होती है सफ़र में, तो अल्लाह ताला से ऐसा खैर मांगें कि अल्लाह इस मुश्किल, इस सफ़र को आसान कर दे मेरे लिए, या मेरे लिए कोई सूरत बना दे। अब अल्लाह चाहे तो आपको गाड़ी दे दे, चाहे तो पिक एंड ड्रॉप की कोई सूरत कर दे, चाहे तो आपको कोई बेहतर जॉब आपको ज़्यादा करीब दिलवा दे, ठीक है। तो अल्लाह ताला के हवाले भी चीज़ें करनी चाहिए, बहुत स्पेसिफ़िक में भी जाना वो भी गलत हो जाता है, क्योंकि वो जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ भी सिखाई हुई है कि अल्लाहुम्मा अक्तुल लनल खैरा हैथु काना थुम्मा अर्दिनी भी, कि जो भी खैर मेरे लिए है वो लिख दे और मुझे उस पर राज़ी कर दे। तो ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के सामने रिक्वेस्ट पेश की, और अगली बात भी की, व अखी हारून हुआ अफसहु मिन्नी लिसाना, और वो जो मेरे भाई हारून अलैहिस्सलाम पीछे हैं जिनकी तरफ मैं जा रहा हूँ, हुआ अफसहु मिन्नी लिसाना, वो मुझसे ज़्यादा फसीहुल लिसान है, वो ज़ुबात ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं, ज़्यादा बेहतर तरीके से बात प्रेजेंट कर सकते हैं। फ़अरसिलहु माया रिद आई युसद्दिकुनी, लिहाजा उनको मेरे साथ भेज दें रिद अन मददगार बनाकर, हेल्पर के तौर पर, युसद्दिकुनी वो मेरी तस्दीक करेंगे। और हमने ये पढ़ा था कि बनी इसराइल के जो मामलात अता अला उम्मती मन अता अला बनी इसराइल हज़ व नाल बिन नाल अवकमा कौल, के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत पर भी वही चीज़ें आएंगी, वही मामलात आएंगे जैसे बनी इसराइल पर आए, हज़ व नाल बिन नाल, ऐसे जैसे जूती के दो पाँव मुशाबे होते हैं, यानी बिल्कुल मिरर्ड फॉर्म में बिल्कुल एक जैसी चीज़ें होंगी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इतने अच्छे तरीके से बात नहीं कर पा रहे थे उस वक्त, हालांकि वो नबी थे और रसूल थे, तो उनकी ज़ुबान में थोड़ी लुकनत थी, यानी फसी अल्लाह ताला ने उनको इतना नहीं बनाया था, लेकिन उनके अंदर नबूवत और रिसालत की अल्लाह ताला ने वो साइंस रखे थे कि बुराई होते देख नहीं सकते थे, फिरौन के सामने जाने की उनकी हिम्मत थी। इतनी यानी तकलीफ़ उनको आई कि एक शख्स उनके हाथ से मारा गया
तो फिर भी वो अपनी हक गोई और हक को कायम करने और हक को गालिब करने की जो उनके अंदर अल्लाह ताला ने एक वो रखी थी चाहत कि इतना सफ़र करने के बाद, इतना अकेलापन के बाद जाकर मदीन में सबसे पहला काम क्या करते हैं, फिर वो मज़लूम की मदद करते हैं। तो लेकिन ये वाली चीज़ अल्लाह ताला ने थोड़ी सी उनके अंदर रखी थी कि ज़ुबान में या लुकनत थी या थोड़ी सी फसाहत उतनी नहीं थी जितनी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अता की थी। तो इस तरह की कोई चीज़ हमारी उम्मत में भी होगी, हो सकता है इमाम मेहदी का अल्लाह ताला कोई ऐसा मामला करें वो इतने अच्छे तरीके से बात ना कर सके, अल्लाह ताला किसी और से ये काम लें, उनके आगे आगे कोई उनका रास्ता बनाने वाला हो या ज़्यादा लोग हों, वल्लाहु आलम। ठीक है, बात समझ रहे हैं ना। तो मुख्तलिफ जगहों पर वही चीज़ें आपको नज़र आएंगी हमारी उम्मत में भी। ठीक है, तो आगे फिर फरमाया कि इन्नी अखाफ अय्युकज़्ज़िबून, तो मुझे डर है मेरे अंदर ये जो है ना, एक तो मेरे से उनका बंदा एक मारा गया, दूसरा मामला ये हुआ कि मैं बात उतनी अच्छे तरीके से नहीं कर पाता जैसे हारून अलैहिस्सलाम कर पाएंगे फिरौन के सामने, तो इसलिए मुझे डर है कि वो मुझे झुठला ना दें। और हमने देखा भी है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बात करने का अंदाज़ ज़रा लाडला था, तो फिरौन और बादशाह के सामने बात करने के लिए हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक जो एक होता ना थोड़ा जिसको फॉर्मल अंदाज में बात करना शायद हारून अलैहिस्सलाम को वो आता हो, फसाहत तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुद गवाही दे दी कि उनके अंदर फसाहत और बलागत थी, यानी खुलकर अच्छे तरीके से अच्छे अल्फाज के साथ बयान करना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अता फरमाया था। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का क्या था कि जब अल्लाह ने पूछा कि तुम्हारे हाथ में क्या है, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़े लाड के साथ तफसील के साथ बताया कि ये मेरा असा है, मैं ऐसे करता हूँ, ऐसे करता हूँ, ऐसे करता हूँ। तो ये रिक्वेस्ट की, और यही रिक्वेस्ट फिर और तफसील के साथ अल्लाह ताला ने सूरह ताहा में बयान की है, वो सबको आती है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तगा, सूरह ताहा, कि जाओ फ़िरऔन की तरफ, बेशक वो बागी हो गया है, नाफरमान हो गया है, बदमाशी पे उतर आया है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, कौला रब्बी इशराहली सदरी, ऐ अल्लाह मेरे लिए मेरा सीना खोल दे, वयस्सिरली अमरी, और मेरे काम को आसान कर दे, वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, यहाँ पर भी वही बात कि मेरी ज़ुबान में कुछ लुकनत है, कुछ गिरा है, वो खोल दे, यफ़क़हू क़ौली, ताकि वो लोग मेरी बात को समझ लें। अगली बात भी फरमाई, वजअल्ली वज़ीरम मिन अहली, और मेरे घर वालों से में से मेरा एक साथी बना दे, और वो भी बता दिया किसको बना, स्पेसिफिक दुआ भी कर सकते हैं आप, हारून अखी, किसको बनाए, जो मेरे बड़े भाई हैं हारून अलैहिस्सलाम, जो हारून भाई, हारून अखी, हारून भाई को बड़े भाई थे हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, अशदुद बिही अजरी, इससे मुझे ताकत मिलेगी, मेरी कमर मजबूत होगी, अशदुद शदीद शिद्दत आएगी, यानी मैं मजबूत हो जाऊँगा, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम मेरे साथ होंगे, व अशरिक हूफ़ी अमरी, और उनको मेरे काम में, यानी ये जो दावत है फिरौन के सामने हक गोई की बात करना है उसमें, व अशरिक हो, उनको शरीक कर दे, शामिल कर दे, फिर क्या होगा, कई नुसब्बिहा का कसीरा, फिर हम ताकि हम तेरी बहुत तस्बीह बयान करें, व नज़्कुरा का कसीरा, और हम दोनों मिलकर तेरा बहुत ज़िक्र करें, तुझे बहुत याद करें, इन्नका बिना बसीरा, बेशक तू हम दोनों को, हम सबको देखने वाला है, देख रहा है और देख रहा होगा। तो ये पूरी दुआ की, क्या क्या दुआ की, रब्बिश, ये आती है सबको दुआ, रब्बिश राहली सदरी, ए अल्लाह मेरे लिए मेरा सीना खोल दे, यानी एबिलिटी टू अंडरस्टैंड थिंग्स, एबिलिटी टू सी थिंग्स, मेरा सीना खोल दे। इसके अंदर गना भी आ जाता है कि गनी हो इंसान, अल्लाह के रास्ते के अंदर खर्च करने की, कुर्बानी देने की, अल्लाह के रास्ते में चलने की तौफीक बढ़ जाए, बात समझने की तौफीक बढ़ जाए, एक कैलिबर बढ़ा दे, रब इशराह ली सदरी, ए अल्लाह मेरे लिए मेरा सीना खोल दे, व यस्सिर ली अमरी, मेरा काम मेरे लिए आसान कर दे, कौन सा काम, फिरौन के सामने हक गोई वाली बात करना, वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, और मेरी ज़ुबान में जो लुकनत है, गिरा है, उसको खोल दे, यफ़क़हू क़ौली, और
मेरा जो बात है ताकि वो लोगों को समझ आ जाए। फिर अगली बात वजअली वज़ीरम मिन अहली, और मेरे घर वालों में से मेरे बड़े भाई हारून अलैहिस्सलाम को मेरा वज़ीर बना दे, मेरा साथी बना दे, मेरा हेल्पर बना दे। हारून अखी, जो हारून भाई है मेरे, अशदुद बिही अज़री, इससे मुझे ताकत मिलेगी, हिम्मत बढ़ेगी, मैं स्ट्रॉन्ग हो जाऊँगा। व अशरिक हुफी अमरी, और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को मेरे काम में शरीक कर दे, यानी उनको भी नबुव्वत दे दे। लाड है ना, प्यार है कि मेरे साथ हारून अलैहिस्सलाम को भी नबुव्वत दे दें। कई नुसब्बिहा का कसीरा, ताकि हम तेरी बहुत तस्बीह करें। वनत कुरा का कसीरा, और हम तेरा बहुत ज़िक्र करें। इन्ना का बिना बसीरा, बेशक तू हमें देखने वाला है, तू हमें अभी भी देख रहा है, पहले भी देखता था और आइंदा भी देखता है।